एक दिन एक शरारती तोता और एक आलसी बिल्ली साथ साथ बगीचे में टहल रहे थे। बिल्ली को बेहद भूख लगी थी, पर मेहनत करने का मन नहीं था। उसने तोते से कहा, जरा मेरे लिए ऊपर वाले पेड़ से आम तोड़ दो। तोता बोला, अरे तुम खुद क्यों नहीं चढ़ती? बिल्ली बोली, मैं चढ़ूंगी तो मेरी नींद टूट जाएगी। तोता हंसकर बोला, ठीक है, मैं आम तोड़ दूंगा, पर तुम पकड़ेगी कैसे? तोता आम गिराता गया और बिल्ली पकड़ते पकड़ते नीचे लुढ़कती गई। दोनों हंस पड़े। बिल्ली बोली, आज समझ गई, मेहनत किए बिना कुछ नहीं मिलता। तोता बोला, और हंसे बिना दिन नहीं कटता। अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।